यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ब्रोकन ट्रैक को कैसे रेडी करते हैं मदरबोर्ड में। ट्रैक कोई टूट जाता है तो इसको कैसे हम सही करते हैं। देखिए गम आता है जो कि किसी चीज़ पे लगा देते हैं तो पकड़ लेता है लैंप में, सीवी लैंप में। इसकी भी कम जो बोल सकते हैं ट्रैक रिपेयर